अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं मोहम्मद अरबाज और आप देख रहे हैं टेक्निकल पाकिस्तानी अरबाज। तो आज की मैं वीडियो लाया हूं कि कुछ लोग ये कहते हैं कि हमारे नाम की रिंगटोन बनाए और उन्होंने बहुत से लोगों के नाम की बनाई होती है, मिस्टर शक्की वगैरह ये वो। तो आज मैं आपको सिखाऊंगा कि अपने नाम की ट्यून लड़की की आवाज़ में, लड़के की आवाज़ में कैसे बनाते हैं अपने नाम की, बिल्कुल। और प्लीज़ जो हमारे चैनल पर न्यू, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि आपको हमारी टेक्निकल अपडेट मिलती रहे, क्योंकि मैं रोज़ ही मोबाइल की ट्रिक्स वगैरह लाता रहता हूँ, नेट वगैरह की भी लाता रहता हूँ। तो चलते हैं। तो सिंपली आपने अपने ब्राउज़र में खोलना है, किसी भी ब्राउज़र में। तो आपने क्रोम में जाना है और यहाँ पे जाके लिखना है FDMR और जो भी आपका नाम हो, जैसे मेरा नाम है अरबाज खान। देखें अभी आ जाएगा, पहला ही आ जाएगा। आप सिंपली यहाँ पे नीचे जाना है और प्लीज़ जो हमारे चैनल पर न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और यहाँ पे आपने जाना है डाउनलोड में। तो मेरा नेट थोड़ा स्लो है, सिग्नल पूरे हैं बट थोड़ा स्लो आ रहा है आजकल नेट ना इधर हमारे इलाके में, क्योंकि मैं थोड़ा देहाती इलाके में रहता हूँ। तो रुकिएगा, हम इसको दोबारा कर लेते हैं। इसको दोबारा हम कर लेते हैं। नेट थोड़ा स्लो है, कुछ और वेबसाइट के मसले आ जाते हैं ना कभी कभी, आपको तो खुद पता होगा, आप चलाने वाले हैं। तो सिंपली देखें अभी अच्छा जगह मैं आपको चला के दिखा देता हूँ। पहले अरबाज खान, प्लीज पिक अप द फोन। आपने सिंपली इसमें दबा के 1 मिनट होल्ड करना है। अरबाज खान, प्लीज पिक अप द फोन। अरबाज खान, प्लीज पिक अप द फोन। इसको यहाँ से ओपन करिए। अरबाज खान, प्लीज पिक। और इसको यहाँ से सिंपली बैक करना है अपने और जाना है अपने फाइल मैनेजर में। और यहाँ पे आपने जाके अपना नाम, जिस नाम की रिंगटोन होती है उसी पे उठा लें। देखें अरबाज खान, प्लीज़ पिक अप द फोन पे। अरबाज खान, और आपने प्लीज आपको पिक अप। जैसे आपकी सेटिंग हो उसके हिसाब से आपने इसको लगा लेना है। ये देखें जैसे ये करके नो सेट फोन रिंगटोन मैं नहीं लगा रहा, क्योंकि मुझे नहीं लगानी, मेरे पास वैसे ही एक और लगी हुई है। उम्मीद है कि हमारी ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। खुदा हाफिज़, अल्लाह निगहबान।